दुर्गा पूजा में तो ये बलून वाली कैंडी बहुत ज्यादा बिकती है। आज जाकर इसे दुकान पे लगाऊंगा। ला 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 ला। अरे ये क्या है? अरे ये तो बलून वाली कैंडी है जो राजू की दुकान पे मिलती है। जल्दी से यहाँ से निकल लेता हूँ वरना कोई आ जाएगा। अब जल्दी से इसे खाकर देखता हूँ। अरे वाह यार, ये तो बहुत ज्यादा टेस्टी है। मगर ये क्या, ये तो इतनी जल्दी खत्म हो गया। आइडिया, चलो जाकर राजू को ठगता हूँ। आज तो मेरी बहुत कमाई होने वाली है। ओए राजू राजू, ये देख मैं तेरी दुकान से बलून वाली कैंडी लेकर गया था, पर इसमें से तो कैंडी निकली ही नहीं। अबे मोटे, क्या बात करता है, दिखाना जरा। अरे हाँ यार, इसमें तो सच में कैंडी नहीं है, पर इसमें से कैंडी कहाँ गई? अरे राजू, मुझे वो सब नहीं पता, तू जल्दी से मुझे नई वाली कैंडी दे वरना मैं सबको बता दूंगा तू चोर है। अबे मोटे, ऐसा कभी मत करना। वहाँ से एक बलून वाली कैंडी उठा ले। अच्छा ठीक है, मैं यहाँ से बलून वाली कैंडी ले लेता हूँ। अब मैं चलता हूँ। अरे ये क्या, ये तो सारा कैंडी लेकर चला गया। अब मैं क्या करूँ, इसे तो मैं छोड़ूंगा नहीं। आप लोग लाइक सब्सक्राइब करो।